फाइनली आज हमारे गांव ने बच्चा दे दिया है। बहुत इंतज़ार के बाद ये पूरा 9 महीने 21 दिन में भी आई है। और मैंने इसे ट्रांजैक्शन फीड, मिनरल मिक्सचर, वाइटम एच दिया है। जैसे मैं वीडियो में देखता हूँ इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है। सबको अपने गांव को भैंस को देना चाहिए। अगर अच्छा रिजल्ट चाहिए आप देख के बता सकते हो उसके अडर को, कितनी अच्छी बनावट है इसके अडर की। और आप बताओ जरा कि एक दूध कितना दे देगी। अभी तक इसने जेर नहीं डाली, 4 से 5 टाइम हो गया है, अभी तक जेर नहीं डाली इसने। अब जाके 7 साढ़े 7 दिन 8 बजे अब इसने जेर डाली। फिर जेर जब इसने डाली तो सारे घर के खुश थे, हम वहीं पे थे। तब फिर इसको हमने नहलाया, गाय को अच्छे से नहला के इसके बच्चे को इसके पास लेके आए और फिर यहाँ से नीचे से साफ़ किया बहुत अच्छे से।